first boundary. So there's an edge. Yeah, he's outside. Oh, he goes big. Did he get there? MCG का ग्राउंड मध्य मुकाबल पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया। That's through. Got the half volley and put it away. सैकड़ों क्राउड के सामने दूसरे टेस्ट का टॉस जीता कप्तान मिसबाउल हक ने और किया बैटिंग का फैसला। And there's an edge, and I think there's a wicket. पाकिस्तान को इनिंग्स के आगाज में ही पहला नुकसान 18 रन्स पर उठाना पड़ा जब ओपनर समी असलम 9 रन्स बनाकर लियोन के हाथों ड्रेसिंग रूम लौट गए। Edged and caught. बाबर आजम 23 रन्स बनाकर हेजलवुड का शिकार बने। उस वक्त पाकिस्तान का स्कोर 60 था। It's a wonderful day. And that one gets worked to the onside. Is this जिसके बाद क्रीज पर आए यूनुस खान और अजहर अली के साथ मिलकर स्कोर 111 रन तक पहुंचाया। Driven. Yunus Khan finding his feet. यूनुस खान भी ज्यादा देर विकेट पर ना ठहर सके और 21 रन बनाकर जैक्सन बर्ड का शिकार बने। Yeah, he's out. Jackson Bird, he's been taking it away. कप्तान मिसबाउल हक 11 रन बनाकर आउट हुए। did he get there? दूसरे एंड से अजहर अली डटे रहे। Oh, he bowls one there. It's really well played too. पाकिस्तान का स्कोर जब 142 रन हुआ तो मेलबर्न में तेज बारिश हो गई, जिसके बाद बाकी दिन का खेल मुमकिन न हो सका। खेल जब खत्म हुआ तो अजहर अली 66 जबकि असद शफीक 4 रन के साथ क्रीज पर मौजूद थे। मेलबर्न टेस्ट में आज सिर्फ 50 ओवर्स ही खेले जा सके।